जो जिन प्रकृति को आम दिन को दिन नष्ट कर चेष्टा करवा आम प्रकृति सौंदर्य को उपभोग करने सह प्रकृतिर किसी क्षति न हो। हाय फ्रेंड्स, नमस्कार एंड जय जगन्नाथ। आशा करुच्ची आपण मैंने भलरे थे। मु राजेश आपन को स्वागत करुच्ची आम ओडिया ब्लॉग यूट्यूब चैनल को। तो आज आम एमती गोटे जगह को बुलवा जा जहाँ बालेश्वर डिस्ट्रिक्ट रे पूरा फेमस हो जाइए, पूरा भाइराल हो जाइए जगह जहाँ ना हूँ सुआ सारी वाटरफॉल जहाँकि कुपारी पाख। तो आउ देरी नक जा पूर्व मो सहित किसी फ्रेंड अच्छा मुझे आपन सहित इंट्रोड्यूस कर दूची। देखु ये पिलाटी को ये पिलाटर ना हूँ प्रशांत आउ ये पिलाटी ना हूँ बलराम आउ ये आम तो आप जानी थे निहाती न जानी थे मुझे कहीदे ये आम दीपक नन्ना देखु हीरोटा पूरा। So without wasting time, let's go. गुरुबाई स्तंभ एटा गुरुबाई देवर प्रसिद्ध गुरुबाई स्तंभ। उत्तरस्वर पेट्रोल पंप पाखे अच्छा गाड़ी में पेट्रोल पकईदे आम NH16 को जीवा। NH16 मु खैरा रास्ता को आम आगे जा। वर्षा आपन कोई नहीं आसी भाई वर्षा माड़ खाई वर्षा बढ़ीगला से गोटे जगह रही जाए वर्षा टे छाड़ी जाऊ देखा जाऊ कौन हो। तो वर्षा छाड़ू वर्षा छाड़ा पुणी भेट हो। खैरा पर कुपारी ना कुपारी 6 किलोमीटर और 6 किलोमीटर मुझे पड़े। तो अब आम कुपारी मार्केट में पहुँची जाइए। जो राइट साइड की रोड देखुन ये राइट साइड को गले सुआसारी वाटरफॉल पड़ो पूरा सीधा गले आप वाटरफॉल पाखे पहुँची पारे। तो जदि भी न जानी पार्छ देखो ये गोटे
ମୁଁ ଦେଖାଇ देଉଛି आपको गोटे ये भारत पेट्रोलियम पंप अच्छी भारत पेट्रोल पंप अच्छी से आप जापर जे आगू रोड पर बाट अच्छी कि ना। पूरा वर्षा है कि पूरा अवस्था खराब रास्तार लालगुड़ी पानी गुड़ाक पिटु पिटी गोड़र पूरा पड़ा। डैम आगे डैम केते बाटा चलो चलो भाई सीन देखुच पूरा काच टे अंधारिया आस वर्षा पहाड़ को पूरा वर्षा ढांकी देती पूरा सीन माने कौन अनबिलीवेबल। वर्षा आरंभ होगा तो भाई आम से स्पॉट पाखे पहुँच जाइए ये जो रोडटा देखुं आप यहाँ पूरा गले आप पूरा जाकि झरणा पाखे पहुँच पारे आईपटे गले आप पूरा पहाड़र ऊपर जा पहुँचे ऊपर पूरा तलू आप झरा देखिपारे कि स्पॉट उपर जावा पूर्व बहुत भोक लगे तो टी आम टिफिन करदेबू तापर जाकि मुझे स्पॉट जाकि बुलेकी आपको सब जगह देखदेवी। पाखे पहुँचे साउंड शुभु आप जापे बहुत लोक भी ये अच्छा आप देखो बुले देखो सीन केमी अच्छी है देखु यही देखो सीन तो मुझे बैक कैमेरा पूरा क्लीयर कर देखा दूसरी आप वेट करूँ तो वीडियो बंद लास्ट बंद कहूँ मुझे देखा दूसरी पूरा पूरा वीडियो सीन टा पूरा उड़े दे
भाई मैंने पूरा फुल एंजॉयमेंट पूरा गाधुन देखु जगार ना हूँ सुआ सारी वाटरफॉल एवं रिसेंटली ये जगह को टूरिस्ट प्लेस बोली डिक्लेयर कराई तो वेट करंतु आ किछि दिन भितर जगह पूरा भाइराल हो सारा भद्रक आ बालेश्वर मिडिल पॉइंट रे जगह देखिपे झरणा है सत कथा आम मानुचु किंतु ये जो झरणा है किसी लोग कौन कर दिन दिन पहाड़ को काटिकी से जो आम मेंटाल चिप्स बोल्डर एगुड़ा सब जाकि कम हो देखिपे दिन दिन पहाड़ के मैंने काटी काटी के चली लोक मैंने आम मानुचु गोटे प्राकृतिक सौंदर्य गोटे झरणा ये बहुत लोग आसला उपभोग भी कर कौन हम कि ये जो जिन प्रकृति को आम दिन दिन नष्ट कर चेष्टा करवा आम प्रकृति सौंदर्य को उपभोग करने सह प्रकृतिर किसी क्षति न हो। तो पूरा वीडियो आपन भी देखि सारछंती वीडियोटी आपन केमिति लागला कमेंट रे निश्चय जणातु और नेक्स्ट वीडियो केउ जगह पर देखिया पय चाहू जदी कमेंट सेक्शन में निश्चय जणातु ता वीडियो को जदी अपन लाइक करना आ चैनल को सब्सक्राइब करना जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर दियंतु आ पाखर थिया बेल आइकन को ऑन कर दियंतु तो चलंतु पुणी देखा नेक्स्ट वीडियो बाय बाय टेक केयर।